वीडियो पेंट करा दी है घर में। चार्जर कने पे किन्ने 1 2 3 चार्जर और खराब हो गया ना, एयरपोर्ट से खराब हो गई मेरे छोटे पर वहाँ ध्यान डैडी का बैंक बैलेंस देखिए लगी $62,000 इधर 70,000 रुपया वाधू पैसे डैडी को चल के 12 पा अभी चाबी कितने दी मेरी चाबी तो ना ही मांगनी इधर देखो ये अपने चलना भी नहीं चाहिए होर ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ ਕੱਲ ਵੀ ਤਾਂ चाबी है ਕहीं ਬੈਟਰੀ ਲੋ तो वही ना बैटरी तो लो हो जाती ਇਹ ਆਪੇ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਦੇਖੋ ਗੱਡੀ ਲਈ ਆਪਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ धक्के क्यों था करती हेलो ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਾ ਕਿਦਾਂ ਦੇ पता जग जाते जलूस कढ़ा ट्रैक्टरां दा टब्बड़ पा के
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग टू ऑल। चलो चलिए ऊपरों खाने कबाड़ खाना किदा रखे तो भी कहना लै हाँ गद वीडियो बनाई है। मैं वीडियो बनाई अज अपने होम ते अपने घर ते वीडियो बनाई है। बत्ती दी चोरी जावे जहाँ भी जहाँ जावे पता तरह तेरियां गल्लां च आ गई मेरा कसूर। मेरे पिंड वाले काम ने कपड़े भी पाए बनेरियां ते एसी लगे दो तीन एसी खाइए कबूतर रखने सारे उड़ गई। ध्यान ना पीछो साड़ी हाँ बंद कर आई फिर बुआ मैं दिता जी ये देखो तो ये भी कबाड़ ही पिया घर च 50,000 लाख रुपये तक कबाड़ ही होना। एक कमरे तुम ला लो एक कमरे में ला लो कट कट के 50,000 का कबाड़ ही है। लोहा ही लोहा पिया साढ़े घर बस तकलीफ हाँ कि सोना बना छिटां लगियां छिटां लगियां भी 7-8 साल हो गया हुण रंग फेट होने लग पैना। हाँ एसी लगा है पहले इत्थे हुण एसी लवाता इत्थों हाँ खराब जा हो गया मेरा मेरा कहा पिया हाँ